तो हम आपको दिखाते हैं कि ये जो झरना है, जो झरने का पानी है, ये कितना गहरा है, मतलब यहाँ पे कितनी गहराई है। ये जो मेरे पड़ोस में खड़ा है लड़का, ये 6 फुट का है और इसके पास जो डंडा है ये जस्ट इसकी डबल हाइट का है, मतलब 12 फुट का। तो ये अभी वहाँ जाएगा और आपको दिखाएगा कि कितनी गहराई है वहाँ पे। भाई सही से जाइए, ठीक है। हेलो फ्रेंड्स, तो एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे चैनल में। और इस बार जो मैं वीडियो लेके आ रहा हूँ वो है भालूगढ़ के बारे में। अब बहुत से लोग सोच रहे होंगे कि ये भालूगढ़ क्या है। भालूगढ़ एक्चुअल में एक प्लेस है जो भीमताल से 30 किलोमीटर दूर है। एक झरना है, वाटरफॉल। तो ये वीडियो उसी के बारे में है। गाइस, तो जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को लाइक कर दें और प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। मैं आपको एक एक जानकारी दूंगा भालूगढ़ के बारे में। गाइस, तो पहले हम बात करते हैं टाइमिंग की। तो जो टाइमिंग है वहाँ का कि वो कितने बजे खुलता है, तो वो सुबह 6 बजे से शाम के 6 बजे तक खुला रहता है। तो आप इस टाइम के बीच में कभी भी जा सकते हैं वहाँ पर, सुबह 6 बजे से शाम के 6 बजे तक। बट अगर वहाँ ज़्यादा बारिश हो जाती है तो जो झरना है उसमें पानी की क्वांटिटी ज़्यादा हो जाती है, तब वह जल्दी बंद हो जाता है। वरना सुबह 6 से शाम के 6 बजे तक वो खुला रहता है। तो आप वहाँ जाके इस टाइम के बीच में कभी भी इंजॉय कर सकते हैं। गाइस, तो अब हम बात करते हैं टिकट की। जो टिकट की कॉस्ट है वहाँ पे वो 20 रुपीज़ पर पर्सन है, जो आपको मेन गेट से लेना पड़ेगा। जब आप वहाँ पहुँचेंगे तो मेन गेट से आपको 20 रुपीज़ का टिकट लेना पड़ेगा, जितने भी लोग हैं आप उन सभी लोगों के लिए। उसके बाद आपको 1.5 से 2 किलोमीटर का ट्रैक है जो करके जाना है आपको। वो ट्रैक काफ़ी अच्छा है, ज़्यादा टफ नहीं है, बट आपको मज़ा आएगा। वो ट्रैक जब आप कंप्लीट कर लेंगे तब आप पहुँचेंगे भालूगढ़ वाटरफॉल में। गाइस, तो अब बात करते हैं हम पार्किंग की। तो पार्किंग का कोई वहाँ पे इशू नहीं है, आप कोई भी व्हीकल लेके जा सकते हैं, 2 व्हीलर 4 व्हीलर इवन बस ट्रक कुछ भी लेके जा सकते हैं आप वहाँ पे। तो वहाँ पार्किंग का कोई इशू नहीं है। एज सच कोई पार्किंग नहीं है वहाँ पे। जो ऑफिशियल पार्किंग होती है, जो आपका व्हीकल होगा वो आपको रोड पे ही लगाना पड़ेगा, बट रोड पे ही काफ़ी स्पेस है तो आप आराम से अपना व्हीकल पार्क कर सकते हैं। तो पार्किंग का एज सच कोई इशू नहीं है।
गाइस इन चीज़ों के अलावा भी आपको काफ़ी सारी चीज़ों का ध्यान रखना है। जैसे वहाँ पे कोई शॉप नहीं है, सिर्फ एक शॉप है वहाँ पे जो आपको वाटरफॉल से थोड़ा पहले मिलेगी। मेरे ख्याल से 300-400 मीटर पहले आपको एक शॉप मिलेगी। वहाँ खाने पीने का सारा आइटम मिलता है, उसके अलावा वहाँ पे कोई शॉप नहीं है। दूसरी चीज़, वहाँ जो झरना गिर रहा है उसके नीचे एक पॉन्ड बना है, बहुत अच्छा पॉन्ड है, आप वहाँ नहा सकते हैं। बट प्लीज़ वहाँ हीरो बनने की कोशिश मत करिएगा, क्योंकि वहाँ की जो गहराई है वो बहुत ज़्यादा है। मैं वो वीडियो भी शेयर करूँगा आपके साथ जिसमें मैंने दिखाया है वहाँ पे कि कितनी ज़्यादा गहराई है वहाँ पे। तो प्लीज़ आप वहाँ पे ज़्यादा हीरो मत बनिएगा, क्योंकि वहाँ गहराई जैसे कि आप धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे तो पानी का लेवल एक ही रहेगा, बट थोड़ा आगे जाके एकदम से गहराई बढ़ती है। तो प्लीज़ आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। वहाँ पे कुछ लोग हैं जो लाइफ जैकेट देते हैं आपको किराए पे, 50 रुपये किराया है मेरे ख्याल से। अभी तो इतना ही था जब मैं गया था लास्ट टाइम। तो आप लाइफ जैकेट ले लीजिएगा, उसके बाद आप कहीं पे भी आराम से पूरे पॉन्ड में घूम सकते हैं। बट प्लीज़ बिना लाइफ जैकेट के मत जाइएगा। वहाँ पे लेडीज़ के लिए चेंजिंग रूम भी है, इतना अच्छा नहीं है, बट हाँ वहाँ पे जाके चेंज कर सकते हैं। गाइस तो अब मैं आपको वो वीडियो दिखाता हूँ जिसमें हमने कोशिश की है उस पॉन्ड की गहराई नापने की। तो प्लीज़ आप देखिए उस वीडियो को। तो हम आपको दिखाते हैं कि ये जो झरना है, जो झरने का पानी है, ये कितना गहरा है, मतलब यहाँ पे कितनी गहराई है। ये जो मेरे पड़ोस में खड़ा है लड़का, ये 6 फुट का है, और इसके पास जो डंडा है ये जस्ट इसकी डबल हाइट का है, मतलब 12 फुट का। तो ये अभी वहाँ जाएगा और आपको दिखाएगा कि कितनी गहराई है वहाँ पे। भाई सही से जाइए, ठीक है। तो देखा आपने इस वीडियो में कि उस पॉन्ड की गहराई कितनी ज़्यादा है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप सेफ्टी से नहाइएगा प्लीज़, और हो सके तो लाइफ जैकेट ले लीजिएगा। तो ये वो सारी चीज़ें हैं जिनका आपको ध्यान रखना है भालूगढ़ जाने से पहले। कुछ 1-2 चीज़ें और हैं जो मैं आपको बता दूं। अगर आप अभी इस मंथ में जा रहे हैं, जैसे कि ये जून का लास्ट चल रहा है या जुलाई में, तो प्लीज़ रेन कोट रख लीजिएगा अगर आप 2 व्हीलर से जा रहे हैं तो। अदरवाइज़ आप 2-3 जोड़ी कपड़े एक्स्ट्रा रख लीजिएगा, क्योंकि अभी ये मानसून का महीना है तो बारिश वहाँ कभी भी हो सकती है, और बारिश से आपके कपड़े गीले हो जाएंगे। और पहाड़ी इलाके का आपको पता ही है कि जब वहाँ पे बादल होते हैं या बारिश होती है तो वहाँ ठंड पड़ती है। तो अगर आपके कपड़े गीले हुए तो आपको ठंड लग सकती है। तो इसीलिए इन चीज़ों का ध्यान रखिएगा, और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा जिससे मैं आगे की डिटेल्स आपको देता रहूँ। और जो फ्रेंड्स मेरे मनाली जाने का प्लान बना रहे हैं, मनाली रोहतांग, वो मेरी लास्ट वीडियो ज़रूर देखिएगा। उसमें मैंने सब कुछ बताया कि रोहतांग जाने से पहले आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.